થી મળેલી લાશનો હત્યારો હતયારો ઓરિસ્સા સીમ બદલવા મોબાઈલ ઓન કર્યો ને પોલીસની નજરે ચડ્યો સુરતના ઇન્ડસ્ટ્રીઝ એસેસ્ટા ત્રીજા માળે બોઇલરમાંથી હત્યા કરાયેલી લાશ મળી આવી હતી આ પ્રકરણમાં આખરે આરોપીની ધરપકડ ઓરીશાથી કરવામાં આવી છે ફ્રિજના પચ્ચીસ હજાર રૂપિયા મામલે હત્યા કરાવી હતી આરોપીની ધરપકડ ઓરિસ્સાના રેડ લાઇટ એરિયા જેવા વિસ્તારમાંથી કરવામાં આવી અલમ્સ કારખાનામાં નોકરી કરનાર ધૂબ ચરણ પ્રધાનની હત્યા કરવામાં આવી હતી પોલીસને તેની લાશ કડોદરા વિસ્તારના ઇન્ડસ્ટ્રીઝ એસ્ટેટમાં બોઇલરની અંદરથી મળી હતી તેના માથામાં ડાબી બાજુ તેમજ માથામાં ડાબા કાનની પાછળ જીવલેણ હત્યાર વડે માર મારીને ઈજા કરવામાં આવી હતી જેના કારણે તેનું મોત નીપજ્યું હતું આ લાશને છુપાવવા માટે આરોપીએ લાશને કાપડથી માથું મોડું

માર્ગને પકડવામાં નિષ્ફળ ગયું બે વખત ઓરિસ્સા જઈને પોલીસ પરત આવી પરંતુ ત્રીજી વાર જ્યારે તેણે મોબાઈલ ફોન ચાલુ કરીને સીમ બદલવા માટે પ્રયાસ કર્યો ત્યારે તેનું લોકેશન મળી ગયું હતું અને આરોપીને પોલીસે ઝડપી પાડ્યા હતા સ્ટેટ મેં એક ખાતે કે થર્ડ ફ્લોર પે ઓક્ટોબર મહિને મેં સોલા તારીખ કો પોલીસ કો ઇન્ફોર્મ મિલી ઇન્ફોર્મેશન મિલી કે એક ડેડ બોડી बॉयलर के अंदर पड़ी हुई है तो वहाँ जाके पुलिस ने तपास की सीसीटीवी वगैरह देखे तो लास्ट जो मोमेंट वहाँ पे हुआ था वो 10 अक्टूबर को हुआ था कि दो आदमी आए थे और बाद में एक आदमी वहाँ से निकल के चला गया था तो इस तरह से मृतक जो है उसकी पहचान ध्रुवचरण सनोप मंगुली प्रधान ये कटक जिला उड़ीसा का रहने वाला है इसके रूप में हुई और इसकी बॉडी वहाँ पर थी बाद में पी करवा के बॉडी घरवालों को हस्तक की गई और जो व्यक्ति वहाँ से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है उसका नाम मनोज है वो यहाँ से निकल के मनोज है वो ट्रेन में बैठ के और उड़ीसा चला गया फिर उसका टेक्निकल सर्विलेंस किया गया सीसीटीवी फुटेज उसके जानने वाले दोस्त सबसे पूछताछ की गई और दो बार पहले भी टीम उड़ीसा जाके आई लेकिन उनको सफलता नहीं मिली क्योंकि वो मोबाइल फ़ोन यूज़ नहीं कर रहा था और कहीं सही तरीके से अपने घर पे भी नहीं था रिश्तेदारों के यहाँ नहीं था तो ट्रेस नहीं हो पा रहा था फिर अभी टीम को वहाँ भेजा तो वो अपने घर से दूर एक अरेडा करके गांव था वहाँ पे उसकी बहन ने उसके खाते में पचास हज़ार रुपये डाले थे जिसमें से पाँच हज़ार रुपये जाके जनधन केंद्र से उसने शाम को निकाल लिए और बाकी के पैसे जनधन केंद्र वाले ने बोला कि कल निकाल पाएंगे इस खाते से एक साथ इतना विड्रॉल नहीं होगा तो इस कारण से वो वहाँ रात को था और उसने अपना एक बार फ़ोन ऑन किया तो हमारी टीम ऑलरेडी उड़ीसा में थी वो तुरंत वहाँ पे पहुँचे और गांव में सर्च करना चालू किया तो एक दुकान के सामने मंदिर था वहाँ पे बैठा हुआ मिल गया और हमारे जो तीन पुलिस वाले हैं रघुवीर सिंह तेजस भाई और राहुल भाई ये तीनों टीम में थे वहाँ पे गए और पूछताछ की तो उसने कबूल नहीं किया बाद में उसको लोकल पुलिस स्टेशन में ले जाया गया और वहाँ से फिर उसको साथ में लेके और यहाँ आए यहाँ पूछताछ किया एविडेंस सारे दिखाए गए उसको उसका फुटेज दिखाया गया तो उसने पुलिस स्टेशन में कबूल कर लिया कि मैंने मर्डर कर दिया था और एक फ्रिज का पैसा कुछ पच्चीस हज़ार रुपये जितना था उसको लेके इन दोनों में आपस में कहा सुनी हुई थी ये जो आरोपी है उसने फ्रिज लिया था मरण जनार से जिसका पैसा नहीं दिया था और मरण जनार वो फ्रिज का पैसा मांग रहा था इस वजह से दोनों में झगड़ा हुआ उस दिन वहाँ पे खाता में बुलाया और खाता में कोई नहीं था तो वहाँ एक छोटा सरिया था उससे दे के उसकी हत्या कर दी और बाद में बॉडी को छुपाने के लिए बॉडी को बॉयलर में डाल दिया और बॉयलर को ऊपर से बंद कर दिया अभी आरोपी कस्टडी में है और उसका पुलिस रिमांड लेने के लिए उसको कोर्ट में रजू किया गया न कोई भी नहीं थे उस टाइम फैक्ट्री बंद थी कोई भी नहीं थे ये दो ही लोग थे इसीलिए सी सी फुटेज के आधार पर हम इस कंक्लूजन पे इनिशियली पहुंचे थे कि दो आदमी फैक्ट्री के अंदर गए हैं उनमें से एक की डेड बॉडी मिल गई है और एक आदमी बाहर चला गया तो है तो संभवतः इसने इसका मर्डर किया होगा उस दिशा में ये फिर तपास आगे गई सर वो उड़ीसा में जाकर क्या कर रहा था कुछ भी नहीं वो ऐसे ही घूम रहा था उसको पता लगा था पहले वो कटक में था तो उसको ये भनक लग गई कि पुलिस उसको ढूंढ रही है तो फिर कटक से उसने फोन वगैरह बंद करके गायब हो गया था लोकेशन प्रॉपर नहीं आ रही थी हम लोगों ने ट्राई किया बहुत ही कंजेस्टेड एरिया था कटक में एक रेड लाइट एरिया जैसा बना हुआ था कि बहुत सारा वहाँ पे महिलाएं मजदूर वर्ग ये सब रहता था बहुत कंजेस्टेड जैसा एरिया था तो उस एरिया में इसकी लोकेशन दो तीन बार आई लेकिन वहाँ पर इसको ट्रैक नहीं कर पाए हम लोग गए वहाँ पे, पर बट वहाँ से समय गायब हो गया दोबारा ट्राई किया दोबारा भी नहीं मिला और अभी आ, वहाँ पे उड़ीसा में टीम थी और उसने फ़ोन एक बार अपना सिम चेंज कर लिया था हालांकि पर फ़ोन ऑन किया गांव में लोकेशन आई तो यहाँ पे तुरंत टीम पहुँची और इस बार सफलता मिली टीम को कैमरामैन सैनिल विरानी साथ विशाल छेठा मानव प्रभा न्यूज सूरत अमरा वीडियो नी नवी नवी अपडेट मेलवा माटे सब्सक्राइब करो मानव प्रभा न्यूज चैनल ने बेल आइकन क्लिक करो लेटेस्ट वीडियोस सौथी पहला मेलवा माटे